بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال الله سبحانه وتعالى ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگو دوستو، جزاء الاعمال کا درس چل رہا ہے جس کے اندر اعمال کے دنیا میں کیا اثرات ہیں اور آخرت میں کیا اس کے اثرات ہیں اس کو بیان کیا جا رہا ہے. یہ یقین ہو کہ عمل کا اثر ہے تب انسان کو فکر ہوتی ہے عمل بنانے کی. کوئی بھی عمل انسان کے بدن سے نکلنے والا اثر رکھتا ہے. جیسے چیزوں کی خاصیت ہے، دواؤں کی خاصیت ہے، اسی طرح اعمال کی خاصیت ہے. اور یہ اللہ کا علم، وحی کا علم بتاتا ہے. یہ یقین جب ہوتا ہے تو پھر بندہ فکر کرتا ہے کہ میں اپنا عمل درست کروں، کیونکہ ہر گناہ کا اثر، ہر گناہ کا نقصان دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی ہے. ہر نیکی کا فائدہ دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی ہے. تو یہ یقین جو ہے آدمی کو عمل کی فکر پیدا کرتا ہے. تو اس کتاب کے اندر سب سے پہلا جو حصہ ہے وہ گناہوں کے دنیاوی نقصانات ہیں، اور سب سے بڑی جو عبادت ہے وہ گناہ چھوڑنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر گناہ سے بچنے کی استعداد رکھی ہے، تبھی اللہ کی طرف سے مطالبہ ہے گناہ چھوڑو. اگر یہ صلاحیت اور استعداد نہیں ہوتی تو پھر اللہ کی طرف سے یہ مطالبہ نہیں ہوتا. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَا، وَذَرُوا چھوڑ دو، چھوڑ دو، ظاہر الاسم و باطنہ، ظاہری گناہوں کو بھی باطنی گناہوں کو بھی. یہ اللہ کا حکم ہے. حکم اس وقت ملتا ہے جب ہمارے اندر استعداد ہوتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتق المحارم، گناہوں سے بچنا، گناہوں کو چھوڑنا، تکن اعبد الناس، سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. تو سب سے بڑی عبادت، سب سے بڑی عبادت اور سب سے بہترین عابد کون ہے؟ جو اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچائے. تو گناہوں کے جو نقصانات ہیں اس میں چھٹویں بات ہے، فرمایا کہ ایک نقصان دنیا میں گناہ کا یہ ہے کہ قلب میں ایک تاریکی سی معلوم ہوتی ہے. جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے فوراً اس گناہ کی نحوست اور اس کی ظلمت سے دل میں ایک اندھیرا پن محسوس ہوتا ہے، کیونکہ نیکی میں نور ہے اور گناہ میں ظلمت ہے، اندھیرا ہے. جیسے ہی گناہ ہوا اس کا اثر دل پر ہوا، دل میں جو ہے تاریکی محسوس ہوتی ہے. ذرا بھی اگر دل میں غور کیا جائے، حضرت فرماتے ہیں کہ ذرا غور کریں، توجہ کے ساتھ ذرا غور کریں، تو وہ ظلمت محسوس ہو جاتی. تو گناہ کا اثر کیا ہے؟ گناہ اندھیرا ہے، نیکی نور ہے. تو گناہ سے آدمی کے دل میں اندھیرا آتا ہے. پھر آگے دیکھیں، اس ظلمت کی قوت سے ایک حیرت پیدا ہو جاتی ہے. جب یہ اندھیرا دل میں آتا ہے تو آدمی کی طبیعت میں ایک بے چینی، پریشانی، ایک تذبذب وہ پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انسان کیا ہے، بدعات میں، گمراہی میں، جہالت میں مبتلا ہو کر ہلاک ہو جاتا ہے. اور اس ظلمت کا اثر دل سے نکل کر آنکھ میں بھی آتا ہے، پھر چہرے پر بھی،
और देखने वाले को ये स्याही नजर आने लगती है। बाज़ मर्तबा आदमी जो है ज़ाहिरी एतबार से खूबसूरत है, लेकिन दिल गुनाहों की वजह से स्याही है तो आदमी महसूस हो जाता है। बाद मर्तबा आदमी रंग के एतबार से खूबसूरत नहीं है, लेकिन उसका दिल नेकियों के नूर से भरा हुआ होता है, देखते ही मोहब्बत महसूस होती है। अबू लहब का नाम अब्दुल उज्जा था, उसको कुरैश इसीलिए अबू लहब कहते थे कि इतना गोरा चिट्टा था कि उसके चेहरे से जो है इतना सफ़ेद रंग था कि उसके चेहरे से जो है श्वाएँ निकलती थी। लहब कहते हैं अंगारे को, है ना, अबू लहब। हालांकि उसका कोई बेटा लहब नहीं था, अबू जहल भी बिल्कुल, लेकिन उनकी खूबसूरती, उनका हुस्न जमाल वो काम नहीं आया। तो इज्जत का, कामयाबी का ये मेयार नहीं है कि कौन खूबसूरत है, कौन जो है बस। और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हम बारहा सुनते हैं कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन जो कबूल सूरत नहीं थे, लेकिन सुभान अल्लाह, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु देखते ही कह रहे हैं मेरे सरदार हैं आप, इज्जत दे रहे हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज से वापस होकर कहने लगे कि क्या अमल आपने किया कि आपके जूतों की चलने की आवाज़ मैंने वहाँ सुनी, है ना। तो यहाँ पर ये बात हमें बता रहे हैं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल भी नकल फरमाया, फरमाया नेकी करने से चेहरे पर रौनक, कल्ब में नूर, रिस्क में वसअत, बदन में कुव्वत, लोगों के दिलों में महब्बत पैदा होती है। सुभान अल्लाह, ये देखिए कितने फ़ायदे हैं नेक काम करने से, कल्ब में नूर, चेहरे पर जो है रौनक, और रिस्क में वसअत, बदन में कुव्वत, ये सब चीज़ें नेकी के असरात हैं, शौक़ होता है आदमी का। और फिर फरमाया हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, बुराई करने से चेहरा बेरौनक, कब्र में भी जुल्मत, दिल में भी जुल्मत, बदन में सुस्ती, रिस्क में तंगी, यहाँ तक के लोगों से लोग नफरत करने लगते हैं। तन्हाई, आदमी तन्हाई में गुनाह करता है, लोगों के कुलूब जो है ना पलट जाते हैं। आदमी तन्हाई में जो है अल्लाह का याद करता है, याद रखता है। एक सहाबी जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे, उरीदु अन अकूना अखस्सन नास, मैं चाहता हूँ कि मैं ख़ास बनूँ। अखस्सन नास का मतलब क्या, मैं बहुत स्पेशल बनूँ, खसूसियत, तखस्सुस, कहीं भी गए तो मजलिस में, हर जगह आदमी, उरीदु अन अकूना अखस्सन नास। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या ये नहीं फरमाया कपड़े अच्छे पहन लो, ज़रा अपने आप को ट्रिम कर लो, ये नहीं। आपने फरमाया अक्सिरु ज़िक्र अल्लाह फिल खलवा, तन्हाई में अल्लाह को याद रखो, अल्लाह तुम्हें लोगों में जलवत में ख़ास बनाएंगे। जब तन्हाई अच्छी रहती है, अल्लाह ताला लोगों के दिलों में महब्बतें डालते हैं। तन्हाई के गुनाह की वजह से लोगों के दिलों में नफरतें खुद ब खुद, ये निज़ाम है। हालांकि कोई किसी से लेना देना नहीं, लेकिन वो असरात हैं। ये यकीन हमें पैदा हो कि अमल का असर ज़रूर है, अमल का असर ज़रूर है। तो इसीलिए जो है जब भी कोई बंदा नेकी करता है, दिल में नूर महसूस, नूर नूर उतरता है। हर अमल का नूर है, नमाज हमने पढ़ी, इस नूर की हिफाजत, जैसे हम सुबह में दुआ करते हैं ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरा हादल यौम फतहहु व नुसरहु व नूरहु, अल्लाह नूर अता फरमा, वो नूर दिल में होता है। नमाज का नूर है, तिलावत का नूर है, जिक्र का नूर है, ये नूर है दिल, ये नूर हमारे दिल में उतरे। अब उस नूर की हिफाजत होना है, उसकी हिफाजत कैसे होगी, गुनाहों से बचना। वरना एक आदमी एक तरफ नूर भी करे और दूसरी तरफ नूर को ज़ाया करे, है ना। तो गुनाह का सबसे बड़ा नुकसान, ये हजरत फरमा रहे हैं कि गुनाह का एक नुकसान क्या है, आदमी के दिल में तारीकी, अंधेरा। क्योंकि दिल जो है सुल्तानुल आज़ा है, तमाम आज़ा का क्या है, बादशाह है। यहाँ अगर तारीकी है ना, तो फिर क्या है, कोई चीज़ सही नज़र नहीं आती। सुन्नत और बिदात, हिदायत और गुमराही, इस चीज़ में धोखा खाएगा। इसीलिए हजरत फरमा रहे हैरत, हैरत कहते हैं परेशान रहेगा। यहाँ अगर अंधेरा आए तो आँख में अंधेरा आएगा, और आँख का अंधेरा ये नहीं है कि नज़र नहीं आ रहा,
आंख का अंधेरा यह है कि आदमी गुनाह देखेगा, गुनाह का नुकसान समझ में नहीं आएगा। कान का अमल बदल जाएगा, कान से गुनाह करेगा, गुनाह का नुकसान उसे समझ में नहीं आएगा। कान में अंधेरा, जबान में अंधेरा, सोच में अंधेरा, सोच में अंधेरा आ जाएगा। बुरा बदगुमानी करता रहेगा, बुरा सोचता रहेगा। क्यों? इसलिए कि दिल पे कब्जा हो चुका है। दिल अंधेरा पावर हाउस है ना, पावर हाउस में अगर लाइट नहीं है तो घरों में कहां से आएगी बिजली? तो इसलिए बहुत इसकी हिफाजत करना है, हमेशा इसका जो है ना एहतमाम करना कि मेरा दिल, यानी इसीलिए तौबा है, इस्तग़फार है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हर चीज की सफाई के लिए कोई ना कोई चीज है। दिल की सफाई कैसे है? अल्लाह का जिक्र है। अल्लाह का जिक्र गुनाहों से रोकती है। अल्लाह का जिक्र जो है गुनाहों से आदमी को रोकती है। आदमी जो है अल्लाह को याद करे ताकि गुनाहों से बचूं। हज़रत हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे बड़े अकाबिर में से गुजरे हैं। एक बात हजरत ने लिखी है किताब में, मैं अपनी 70 साल जिंदगी का तजुर्बा बयान करता हूँ। कितनी बड़ी बात है कि मैं अपनी 70 साल जिंदगी का तजुर्बा आप लोगों के सामने बयान करता हूँ। फरमाया कि अल्लाह का वली बनना है कि 4 बातों पर अमल करो, अल्लाह तुम्हें अपना महबूब, अपना मुकर्रब, अपना वली बना लेंगे। सबसे पहले अल्लाह के नेक बंदों की सोहबत इख्तियार करो। सोहबत इख्तियार करना, अल्लाह के नेक बंदों की सोहबत का बदल उनकी किताबें पढ़ते रहना, इससे जो है हमारे दिलों में कुव्वत पैदा हो। फिर दूसरी चीज फरमाया कि गुनाह से बचो। हजरत फरमाते हैं गुनाह से भागो, गुनाह को भगाओ। गुनाह को भगाना और गुनाह से भागना। और तीसरी चीज गुनाहों के असबाब से भी अपनी हिफाजत करना। एक तो गुनाह है, एक तो असबाबे गुनाह है, और चौथी चीज है अल्लाह के जिक्र का एहतमाम। नहीं, 5 बातें फरमाई, अल्लाह के जिक्र का एहतमाम और सुन्नत की पाबंदी। फरमाते हैं 5 बातें हैं अल्लाह का, अल्लाह अपना महबूब बना लेंगे। तो गुनाहों से बचना दोस्तों, ये बहुत फिक्र करने की जरूरत है। ठीक है ना, इसके कितना बड़ा नुकसान है कि दिलों के अंदर जो है दिल जब दिल में अंधेरा आता ना, दिल में 2 बड़े हमले होते हैं। दिल में इंसान के जो है ना, शैतान के 2 बड़े हमले हैं। एक शुकूक का हमला, एक शुबहात का हमला। शुकूक का हमला और एक शहवात का हमला। शुकूक को शुबहात कहते हैं, डाउट। दिलों में डाउट डालते रहता है क्योंकि कब्जा हो गया शैतान का। दूसरा शहवतों का हमला, शहवत समझते ना, ख्वाहिशात का हमला डालता रहता है। फिर जो है ना इंसान के आज़ा बेकाबू होते रहते हैं। इसीलिए दिल की बड़ी हिफाजत, और ये चीज गुनाह का नुकसान कि दिल अंधेरा हो गया, यहाँ पे लाइट ऑफ हो गया, रोशनी बुझ गई, अब फिर पूरी जिंदगी अंधेरे में चल रही है। पूरी जिंदगी अंधेरे में, क्या बोलना, क्या कमाना, कहाँ खर्च करना, कुछ नहीं। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। एक नुकसान यह है कि मासियत से दिल और जिस्म में कमजोरी पैदा होती है। देखिए, दिल में कमजोरी कैसे पैदा होती है? दिल में कमजोरी का मतलब हिम्मत नहीं रहती। गुनहगार हिम्मत नहीं करता। गुनाह की एक नहुसत क्या है? नेकी में हिम्मत नहीं आती उसे। सुस्त, यानी मतलब आदमी डरता है, बुजदिल रहता है। इसीलिए गुनहगार बुजदिल होता है, और नेकी के रास्ते पर चलने वाला वो हिम्मत वाला होता है। तो हजरत ने फरमाया कि गुनाह का एक नुकसान हिम्मत, दिल कमजोर। दिल कमजोर का मतलब ये नहीं कि हार्ड फिजिकल दिल कमजोर। जो कुव्वत लतीफा है, एक दिल वो है जो हमारे जिस्म के यानी सीने के बाएं तरफ है, वो तो जिस्म का एक लोथड़ा है, और उसी जगह पे एक कुव्वत लतीफा है जिसको कुरान और हदीस की इस्तेलाह में कल्ब कहते हैं। वो एक कुव्वत का नाम है। वह कमजोर हो जाती है, फिर उसका असर जिस्म पर पड़ता है। उसका असर क्या है? जिस्म पर पड़ता है। तो इसीलिए जो है सोचें, अल्लाह के नेक बंदे जिनकी जिंदगियां तकवे पर होती हैं, वो कैसी उनकी हिम्मत, कैसे उनके अज़ाइम, कैसे उनके इरादे, और जो गुनाहों के रास्ते पर रहते हैं उनकी हिम्मतें पस्त। दुनियावी मामलात में बहुत आसान,
कोई काम करना है मुश्किल है, हिम्मत नहीं है। नेकी के रास्ते पर चलना, दुनिया के काम करने के लिए हिम्मत की जरूरत नहीं है, असल तो है नेकी का काम करना, क्योंकि वो तो गैब पर यकीन रख के कदम उठाना है, समझ रहे ना। तो फरमाया कि देखिए इस गुनाह की नहुसत, उसका नुकसान ये है कि जिस्म क्या है, दिल जो है ना कमजोर, और दिल की कमजोरी की वजह से हमारा जिस्म भी कमजोर हो जाए। दिल इसलिए कि दिल की कमजोरी तो जाहिर है, उमूर खैर की हिम्मत घटते घटते बिल्कुल खत्म हो जाती है हजरत, खैर के कामों की हिम्मत घटते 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 बिल्कुल खत्म हो जाती, बात नहीं करनी, क्या हो गया हिम्मत कमजोर। और रह गई बदन की कमजोरी, वो तो दिल के ताबे है, क्योंकि जब दिल ही कमजोर है तो बदन भी कमजोर हो गया। इसीलिए सहाबा इकराम की जो उनकी जो सेहत थी ना, उनके तकवे का असर था। हजरात सहाबा की जो सेहतें थी, हमारे अल्लाह वालों की जो सेहतें थी, सुभान अल्लाह, फजाइल हज में पढ़ते ना कि एक बुजुर्ग थे, हज के लिए गए तो 60 तवाफ किए, सोचे 60 तवाफ करना, 120 रकात नमाज पढ़ना एक दिन में, कितनी क्या क्या उनके पास जो है मकवियात थे, क्या उनके पास जो है क्या गेटोरेट था, क्या एनर्जी ड्रिंक थी, क्या कैसे होता ना, ये तकवा है। तकवा जो है ना उनकी सेहत का राज है। उसके मुकाबले में रोम वाले, फारिस वाले, वो कैसे ताकतवर, कैसे लहीम शहीम मोटे, लेकिन जब मुकाबले पर आए तो हिम्मत कर नहीं पाए। तो असल में जो आमाल हैं, खास तौर पर दिल का अमल, ईमान है, यकीन है, तवक्कुल है, नेकियां जो है ना, ये चीज़ें हमें दिल को भी कुव्वत पैदा करती हैं और हमारे जिस्म को भी कुव्वत पैदा करती हैं। हो सकता है इंसान बाज मरतबा ज़ाहिरी एतबार से कमज़ोर हो, लेकिन उसका बदन कैसे, हम कैसे, कितने ऐसे वाक़यात सुनते हैं हम कि सुभान अल्लाह, अल्लाह वाले हज़रात मुहद्दिसीन उलमाए किराम जिनकी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा बीमारी है, सब कुछ है, लेकिन सेहत ऐसी सेहत के अमल हो रहा है, नमाज हो रही। एक बुज़ुर्ग थे, खड़ा नहीं जाता था, लेकर आते थे, जब नमाज का वक्त होता तो खादिम उनको खड़ा करके छोड़ देते, खड़े होकर नमाज पढ़ते और सलाम फेरते ही पकड़ लेते। एक नुकसान यह है कि आदमी नेकियों से महरूम हो जाता है। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। गुनाहों से बचने की एक दुआ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। देखें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कितना छोटा जुमला है ला हौला। इसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये पूरे यकीन के साथ पढ़ना। हदीस में आता है जो शख्स इसको पढ़ेगा अल्लाह नेकियों की तौफीक देगा, गुनाहों से बचने की भी तौफीक देगा। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा आए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्लाह जानते हो ला हौला वला कुव्वता का मतलब क्या है? ला हौला वला कुव्वता का मतलब क्या है? फरमाया कि ला हौला वला कुव्वता का मतलब ला हौला अन मासियतिल्लाह इल्ला बिअस्मतिल्लाह, गुनाहों से बच नहीं सकता मगर अल्लाह की ताकत के बगैर। गुनाह से इसमें राज है, अल्लाह मैं गुनाह से बचना चाहता हूं तू बचा ले। बंदा जब कहता ला हौला तो असल में उसमें ये कह रहा है, अल्लाह मैं गुनाह से बचना चाहता हूं तू बचा ले। वला कुव्वत इल्ला बिल्ला क्या मतलब? वला कुव्वत अला ताअतिल्लाह इल्ला बिऔनिल्लाह, नेकी कर नहीं सकता मगर अल्लाह की मदद के बगैर। अल्लाह की मदद के बगैर कर सकते हैं, इसीलिए अजान में हय्या अलस्सला हय्या अलफलाह के वक्त क्या कहते हैं? ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। एक हदीस में आता है 99 बीमारियों का इलाज है और उसमें सबसे अदना वो गम है। क्या है? गम।
आदमी को जो है गम लगता है। एक से एक ताबेई हैं हजरत मकहूल रहमतुल्लाह अलैह, बहुत मशहूर ताबेई, सूडान के रहने वाले। उन्होंने ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह के आगे एक और जुमला लगाया, वला मलजा मिन अल्लाह इल्ला इलैह। फरमाते जो शख्स ये पढ़ ले, अल्लाह तबारक व ताला उसे 99 बीमारियों से हिफाजत फरमाते हैं। सबसे अदना फकर है, मोहताजगी, किसी का मोहताज नहीं बनता। पर हदीस की बात है, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, पूरे यकीन के साथ, या अल्लाह मैं गुनाह से बचना चाहता हूँ, तू बचा ले, मैं नेकी करना चाहता हूँ तेरी तौफीक के बगैर। ये तौफीक का खजाना है, ये क्या है, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, ये तौफीक का खजाना है। अगर हम पढ़ते रहेंगे तो तौफीक के आमाल के, तौफीक के खजाने मिलेंगे। इसलिए दोस्तों के देखिए, ये आदमी सोचे कितनी बड़ी चीज है, मुख्तसर है, दो जुमले हैं, इसको आदमी पढ़ता रहे, क्योंकि गुनाहों के असबाब फैले हुए हैं, गुनाहों से बचना यह तकाजा है। अगर हो जाए, गुज़श्ता किसी ने सवाल किया, भाई इतने बड़े बड़े नुकसान हैं तो हम कैसे बचेंगे। देखिए अल्लाह ताला बहुत माफ़ करने वाले हैं, बंदा सच्चे दिल से अल्लाह से दिल से माफ़ी मांग ले, अल्लाह बड़े माफ़ कर देते हैं, अल्लाह बड़े हैं, माफ़ी, अल्लाह की माफ़ी बड़ी है। लेकिन माफ़ी की बुनियाद पर आदमी कदम ना उठाए, आदमी सोचे नुकसानात को क्यों, कुरान और हदीस की रोशनी में ये नुकसानात बता रहे हैं, एक एक नुकसान, इल्म के नूर से महरूम, रिस्क की बरकतों से महरूम, है ना। सोचे कैसा बड़ा नुकसान कौन बर्दाश्त करता है, कोई है हम में से $10 का नुकसान बर्दाश्त नहीं करते। किसी दिन $10, $15 अगर कहीं गुम गए ना, एक हफ्ता याद रहता है, मेरे $10 चले गए, मेरे $10 चले गए, नुकसान बर्दाश्त नहीं करता। कितना बड़ा नुकसान है, गुज़श्ता हमने कितना बड़ा नुकसान पड़ा, बंदा अल्लाह से दूर हो जाता है। हजरत खुद लिखते हैं, सारे नुकसान एक तरफ, ये नुकसान कितना बड़ा है, देखो हम अल्लाह से दूर हो गए। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। फरमाया नेकी, गुनाह का एक नुकसान ये है कि आदमी नेकियों से महरूम हो जाता है, पता भी नहीं चलता उसे, नेकियों से महरूम महरूम हो रहा है। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक अमल मुझसे ऐसा हुआ, 5 महीने की तहज्जुद मुझसे छूट गई। मैं सोचूं भी तिलावत है, जिक्र है, सूरह कहफ है, दुरूद शरीफ है, ये सब क्यों नहीं हो रहा, मेरे मामूलात हैं, क्यों नहीं हो रहे, क्यों नहीं हो रहे। मसरूफियत तो बहाना है, मसला कुछ और है, मसरूफियत तो बहाना है, मसला कुछ और है। वो मसला आदमी देखे, जब आदमी सही जगह पहुंचेगा तो फिर इलाज होगा ठीक, वरना आदमी मसरूफियत का बहाना बनाकर आदमी कहेगा मामूलात ही नहीं हो रहे, ताम ये महरूमी क्यों हो रही है। वरना तो इसकी नेकियों की बरकत यह है कि अल्लाह और मसरूफियत में से अल्लाह आमल की और तौफीक देते हैं। तो फरमाया कि ताआत से महरूमी होने शुरू हो जाती है, महरूमी होती है, महरूम कर। हसन बसी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, हजरत तहज्जुद को उठना चाहता हूं, तहज्जुद, तो हजरत ने क्या फरमाया, दिन भर के अमल को दुरुस्त कर लो, अल्लाह रात के अमल की तौफीक दे देगा। अगर दिन का अमल बिगड़ता है, खुसूसी अमल से महरूमी हो जाती है। आज एक ताद गई, आज एक नेकी गई, कल दूसरी छूटी, परसों तीसरी छूटी, यूं ही सिलसिला चलता रहा, यहां तक के तमाम नेक काम एके बाद दीगर निकलते चले गए, जिसकी वजह से गुनाहों की बदौलत। मिसाल दे रहे हैं, कितनी अच्छी मिसाल दे गए हजरत की। किसी ने एक मजेदार लुकमा खाया, एक मजेदार लुकमा, जिस लुकमे की वजह से ऐसी बीमारी हुई कि कई लुकमों से, मजेदार लुकमों से महरूम हो गया। एक लुकमा मजेदार, एक लजीज मजेदार लुकमा खाता है, उसमें क्या हो गया, बीमारी हो गई, अब उसकी वजह से कई अच्छे अच्छे चीजों से महरूम हो गया। गुनाह है बेलज्जत, आदमी एक गुनाह करता है उसकी वजह से कई नेकियों से महरूम हो जाता है। अल्लाह हम सब की हिफाजत करना, अल्लाह हमें तौफीक दे, अल्लाह से मांगे, क्योंकि गुनाह से बचना, गुनाहों से अपने आप की हिफाजत करना। एक नुकसान यह है कि मासियत से उम्र घटने लगती है, गुनाह से क्या है, उम्र घटने लगती है और उसकी बरकत निकल जाती है, क्योंकि नेकी से उम्र बढ़ जाती है। हदीस में हदीस सही से साबित है, नेकी उम्र को बढ़ाती है, गुनाह नेकी को, गुनाह जो है उम्र को घटाती है।
घटाना बढ़ाने का मतलब क्या? घटाना बढ़ाने का मतलब यह है कि अल्लाह उमर की बरकत उठा लेते हैं, उमर की बरकत। वरना तो माशाल्लाह 40-40 साल में लोग ऐसे ऐसे काम किए हैं कि हम सोच भी नहीं सकते। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह 40-42 के थे, नाम सुनते नहीं, बच्चा बच्चा जानता है नाम उनका, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह 40-42 साल के थे। जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह कितने, हमारे बुजुर्गों में मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, बस ये सब 40 के हैं। इन्होंने ऐसे ऐसे काम कर लिए कि सोचते भाई कि इनको तो कितनी उम्र मिली होगी, 100 साल मिली होगी, काम जो है 100 साल से ऊपर का, उम्र कितनी है 40 साल से कम, 40 साल। मुआज़ इब्ने जबल रदी अल्लाह अन्हु, नाम सुने नहीं सुने, कितने कितने लोग सुनते हैं, 30s में उनका इंतकाल हो गया, इतने छोटे सहाबी नौजवान, लेकिन कैसा जो इन्ना मुआज़ इब्ने जबल काना उम्मा, फरमाया मुआज़ इब्ने जबल तो एक पूरी उम्मत है, यानी इतनी सलाहियत उनके अंदर। तो ताआत से, नेकियों से उम्र बढ़ती है, बरकत होती है। अल्लाह ताला छोटी उम्र की मुकद्दर नहीं बढ़ता, जो वो तो माँ के पेट में लिख दिए, ये 60 पर 2 साल, ये 61, 62, 65, 70, ये तो इतने ही, लेकिन उसमें अल्लाह ताला उससे काम ले लेते हैं। घटने का मतलब क्या है? बस इसीलिए फरमाया ताला उम्र हो हसुना अमल हो, उम्र लंबी हो अमल भी अच्छा हो बहुत बड़ी चीज है। हदीस सही से भी साबित है गुनाहों से घटना। सोचें बाज मरतबा ये शुबाह दिल में आता है, उम्र तो मुकद्दर है वो कैसे घट सकती है, क्योंकि उम्र ये सब मुकद्दरात में से है। तो ये नहीं सोचना चाहिए, बल्कि क्या सोचना है कि असल चीज ये है, उम्र का घटने का मतलब बरकत अल्लाह उठा लेते हैं, उम्र के बढ़ने का मतलब अल्लाह बरकतें डाल देते हैं मुख्तसर वक्त में। अल्लाह समझ रहे हैं, अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे। ये जो इसका मकसद क्या है, ये जो दर्स हो रहा है इसका मकसद क्या है? मकसद ये है कि हम जो है अपनी ज़िंदगी के अंदर हम इसकी फिक्र करें, अपना अमल दुरुस्त करें। ये देखिए अमल कैसे दुरुस्त हो, यकीन पैदा हो इस अमल का ये नुकसान है, इस नुकसान से मुझे बचना है, है ना, इस नुकसान से मुझे बचना है। आदमी जो गुनाह जो है ना, इसीलिए जो है गुनाह बड़ी, यानी जिसे देखिए ना, एक होता गुनाह, एक होती है सरकशी। गुनाह किसे कहते हैं? गुनाह की तारीफ है कि नफ्स है ना हमारे साथ, नफ्स से जो है, नफ्स आदमी का इतना गालिब हो गया या माहौल की वजह से, नफ्स की वजह से आदमी कोई अल्लाह की नाफरमानी कर बैठा, फिर फौरन अल्लाह से माफी मांग ले, इसका नाम गुनाह। सरकशी किसे कहते हैं? सरकशी कहते हैं गुनाह को गुनाह समझ कर करना और गुनाह करके तावील करना, ये चीज कुफर तक पहुंचा देती है। गुनहगार जो है ना तौबा कर ले वो अल्लाह का खुद महबूब बन जाता है। सरकशी बड़ी खतरनाक चीज, एक आदमी से गुनाह हो गया, कोई बात नहीं ये छोटा ही है, कोई बात नहीं गुन सब करते हैं, कोई बात नहीं ये जो है ना इस, कोई बात नहीं ये जो है ये तो ये सब नहीं, इसका मतलब ये नहीं, ये है इसका मतलब ये, गुनाह है, गुनाह पे इसरार है, गुनाह पे तावील है, ये डरने की चीज है, ये चीज बड़ी खतरनाक है। लेकिन गुनाह यामलून सुअ बिजहालतिन, अनजाने में हो गया, नफ्स की वजह से, माहौल की वजह से, ख्वाहिशात की वजह से, फौरन शर्मिंदा हो गया, अल्लाह माफ कर दे। अल्लाह बड़े माफ करने वाले, अल्लाह से बड़ा माफ करने वाला कौन है, है? अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह तबारक व ताला हमें इसका फिक्र नसीब फरमाए कि हम अपने अमलों को दुरुस्त करें।